हेलो गाइस, हमारे यूट्यूब चैनल आकर्ष की रसोई में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर से हाजिर हुई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं गेहूं के लड्डू। चलिए शुरू करते हैं बनाना। मैंने यहाँ पे 1 कटोरी गेहूं लिए हैं, थोड़ा सा नारियल है, एक किशमिश है, ये हैं खरबूज के बीज। अब हम गेहूं को हमें रोस्ट करना है। थोड़ी मैंने कढ़ाई रख दी है, कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें गेहूं डाल देते हैं। हमें इस तरह से चलाते हुए गेहूं को रोस्ट करना है। देखिए गाइस, हमारे गेहूं रोस्ट हो गए हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। देखिए गाइस, मैंने गेहूं को पीस लिया है, इसका फाइन पाउडर बना लिया है। देखिएगा इस तरह का। मैंने कढ़ाई में गुड़ को पिघलने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें इस पाउडर को इसमें डालेंगे। लिए हैं वो डाल देती हूँ कढ़ाई में। मैं इस खरबूज के बीज भी डाल देती हूँ, ये एनर्जी से भरपूर होते हैं। मैं इस पाउडर को भी इसमें डाल देती हूँ कढ़ाई में। चलाते हुए इसको मिक्स करना है। ये गाइस, अब हमारा मिक्सचर जो है वो ठंडा हो चुका है। अब हम इसके छोटे छोटे लड्डू बना लेंगे। ये लड्डू हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। ये एनर्जी से भरपूर होते हैं हमारे लड्डू। इसमें मेवा चीज़ें भी पड़ी हैं। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा मिक्सचर लेके इस तरह से लड्डू में बनाने हैं। जितने बड़े भी रखो उतने रख लो। ये लड्डू खाने से, रोज़ सुबह शाम खाने से इसमें माइग्रेन की समस्या से हल होता है। ये खाने से हम इस तरह से बना लेंगे लड्डू। देखिए गाइस, हमारे लड्डू बनके तैयार हो गए हैं। ये एनर्जी से भरपूर हैं। ये खाने से कमर दर्द, जोड़ों का दर्द ये नहीं होता है। इनसे राहत मिलती है खाने से। देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू बनके तैयार हो गए हैं हमारा आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।